समुद्र कभी कभी बिना किसी शोर के लोगों को हमेशा के लिए गायब कर देता है। साल 1870 एटलांटिक ओशन में एक पैसेंजर स्टीमशिप एसएस सिटी ऑफ बोस्टन अपनी यात्रा पर निकली थी। जहाज में फैमिलीज थी, बच्चे थे और लोग खुशी खुशी अपने घर लौट रहे थे। लेकिन इस सफर में कुछ ऐसा हुआ जो आज तक दुनिया के लिए एक रहस्य बना हुआ है। एसएस सिटी ऑफ बोस्टन अचानक बीच समुद्र से गायब हो गया। ना कोई डिस्ट्रेस सिग्नल मिला, ना रास्ता बदलने की खबर। दिनों तक सर्च चला, फिर हफ्तों तक, लेकिन समुद्र पूरी तरह खामोश रहा। ना कोई मलबा मिला, ना कोई सर्वाइवर। आज 150 साल बाद भी जहाज का सच किसी को नहीं पता। क्या ये एक हादसा था या समुद्र का कोई अनसुलझा राज? आपका क्या मानना है, ये जहाज आखिर गया कहाँ?